नमस्कार दोस्तों, विजन टेक में आपका स्वागत है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब पूरे परिवार सहित कुशल से होंगे। और दोस्तों, मेरा यही प्रयास रहेगा कि मैं अपने सभी सब्सक्राइबर को एक बेहतर नॉलेज प्रोवाइड करूं, ताकि आने वाले समय में वो जो भी प्रॉब्लम है उसको हैंडल कर सकें। तो दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है टाइपिंग टेस्ट। जैसे अगर हम किसी भी कंपनी में जाते हैं, तो अगर हम डेटा एंट्री की कंपनी में जाते हैं तो या ग्राफिक डिज़ाइनर या कंटेंट डिज़ाइनर की कंपनी में जाते हैं, तो वहाँ पे मोस्टली टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है और फॉर्मेटिंग करवाया जाता है। कोई बुक दे देंगे डिज़ाइन करने के लिए, फॉर्मेट करने के लिए, कोई पेज दे देंगे बुक का कि इसको डिज़ाइन करो, और कुछ कंटेंट दे देंगे कि इसके बेस पे डिज़ाइन करो वो पेज। तो इस तरह से इंटरव्यू होता है। और अगर डेटा एंट्री के काम में जा रहे हैं कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए, तो उसमें टाइपिंग टेस्ट हर कंपनी लेती ही लेती है। तो दोस्तों, जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए ये मेरा बहुत ही ख़ास वीडियो है। मैं बहुत ही बेहतर वीडियो बनाऊंगा उसके लिए कि किस तरह से टाइपिंग किया जाता है और क्या क्या इशू होते हैं टाइपिंग करते समय, और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है। तो दोस्तों, टाइपिंग ओपन करने के लिए हम सबसे पहले टाइपिंग सॉफ्टवेयर एक यहाँ पे है टाइपिंग मास्टर का, उसको ओपन कर लेते हैं। और इसके बाद दोस्तों, हम कोई भी एक चैप्टर कोई भी एक टॉपिक ले लेते हैं। जैसे पहला ही ले लेते हैं और स्टार्ट कर देते हैं। तो दोस्तों, ये इस टाइपिंग करते समय एक बात का बहुत ख़ास तरह से ध्यान रखना कि थोड़ा स्लो करना, लेकिन गलती मत करना। टाइपिंग में कंपनियों में 97% का एक्यूरेसी देना कंपलसरी है, और 95% भी अगर एक्यूरेसी रहता है तो भी कंसीडर किया जाता है। और 95% से नीचे तो एक्यूरेसी होनी नहीं चाहिए। आप कम वर्ड टाइप करो लेकिन सही टाइप करो। कंपनियों को ये चाहिए कि करेक्शन कम करना पड़े। कंपनी को ये चाहिए कि जो कंटेंट हमारा है, जो हमारा टाइपिस्ट है जिसको हम हायर कर रहे हैं, वो गलतियां बहुत कम करें। क्योंकि मान लीजिए कि कोई कंपनी है तो वो ये चाहेगी कि हमें करेक्शन कम से कम करना पड़े, ठीक है। और ना कि ये नहीं कि आप बहुत तेज़ कर दे रहे हैं और उसमें आधा से ज़्यादा गलतियाँ निकल जा रही हैं, तो ये कंपनी के लिए बेनिफिशियल नहीं होता है। क्योंकि अगर कंपनी मान लीजिए कि जो रिव्यूअर होते हैं, जो एडिटर होते हैं, अगर बाय चांस वो जल्दी जल्दी रिव्यू करने लगे और उसको कुछ ही जल्दी जल्दी में हो सकता है कि अगर मान लीजिए कि जैसे कंपनी को अर्जेंट रिक्वायरमेंट है कि हमें जल्दी जल्दी ये काम डन करके चाहिए, तो आपने टाइप करके दे दिया, और एडिटर के पास तो लिमिटेड ही टाइम होता है। उनको ये होता है कि आप इसको रिव्यू कर दीजिए, और रिव्यू करने से वो भी अगर बहुत ज़्यादा मिस्टेक रहेगा तो कुछ ना कुछ गलतियाँ उनसे भी छूट जाएगी। और मान लीजिए कोई कंपनी ऐसी भी होगी कि आपके कामों को आपने जैसा काम किया एज इट इज़ आगे फॉरवर्ड कर दी। तो ऐसे में क्या होगा कि अगर बड़ा प्रोजेक्ट होगा, कोई कंपलसरी प्रोजेक्ट होगा, उसमें गलतियाँ चली जाएंगी तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा। प्रोजेक्ट भी कैंसिल होने के चांसेस हो जाते हैं अगर ज़्यादा गलतियाँ चली जाती हैं तो इसलिए कंपनी को फास्ट काम चाहिए और एक्यूरेसी के साथ चाहिए। अगर आप एक्यूरेसी थोड़ी कम है तो काम को थोड़ा स्लो कर दीजिए, लेकिन एक्यूरेसी अपना मेंटेन करके रखिए। जैसे अब यही देख लीजिए। और एक चीज़ और है कि जब आप टाइप करते समय बैक स्पेस का यूज मत करना। टाइपिंग टेस्ट करते समय मान लीजिए ये टाइपिंग टेस्ट है, अगर ऐसा कोई सॉफ्टवेयर है जो कि आप देख रहे हैं, तो इसमें तो आप बैक यूज कर लेंगे, बैक स्पेस का यूज करके करेक्शन कर सकते हैं। लेकिन अगर कंपनियां बहुत सारी होती हैं जो कि एक कंटेंट दे देती है आपको, एक सॉफ्टवेयर दे देती है, उनका इनबिल्ट सॉफ्टवेयर होता है। और उस केस में क्या होता है कि आप जितने कंटेंट टाइप करते हैं और जितने भी उसमें रॉन्ग होते हैं वो तो काउंट होते ही हैं, और जो आप बैक करते हैं उसको भी वो रॉन्ग में
कंसीडर कर लेता है। मान लीजिए कि जैसे हमने एक वर्ड वाज टाइप किया, लेकिन WAS के जगह WAE हो गया, और E को हमने बैक स्पेस किया तो एक काउंट वो हो जाएगा, फिर S टाइप करेंगे तो एक काउंट वो हो जाएगा, मतलब उसको उस वर्ड को ही पूरा वो गलत कंसीडर कर लेगा। तो इसलिए अगर इनबिल्ट सॉफ्टवेयर है तो कोशिश करना उसमें बैक स्पेस न किया जाए, और लगे कि नहीं अगर कहीं करने की ज़रूरत भी पड़ गई तो कम से कम यूज करने की कोशिश करना। और ऐसे सॉफ्टवेयर में भी, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो लाइव आपका देख रहे होते हैं, तो जब उस केस में अगर आप बार बार बैक यूज करेंगे, बैक स्पेस का यूज करके डिलीट करेंगे, तो उनको ये लगेगा कि नहीं ये उतना कंफर्टेबल एम्प्लॉय नहीं है, तो वो फिर और किसी को देखने की या हायर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए मैं टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट करता हूँ। 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट है, और कंपनियों को रिक्वायरमेंट होती है कि कम से कम 40 की स्पीड होनी चाहिए, और 95 प्लस या 97 प्लस रहेगा एक्यूरेसी तो अच्छा रहेगा। 99-100% की एक्यूरेसी रहेगी तो और भी बेहतर रहेगा। तो दोस्तों कंपनी 40 का स्पीड मांगती है। अगर प्रोफेशनल है आप तो वैसे ही 50-60 की स्पीड तो नॉर्मल निकल ही जाती है हर जगह, और अगर आपका स्पीड 50 की स्पीड होगी तभी आप 40 की स्पीड निकाल सकते हैं कहीं भी इंटरव्यू में। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। ये एक लाइव डेमो दिखा रहा हूँ आपको कि देखिए किस तरह से टाइप किया जाता है। बिल्कुल टाइपिंग टेस्ट कैसे करते हैं और फिंगर कैसे होना चाहिए, ये सब तो आई होप कि आप सबको पता ही होगा, और नहीं होगा तो इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अभी इसमें मैं टाइपिंग टेस्ट पर फोकस कर रहा हूँ। तो दोस्तों अब देखिए मैं टाइपिंग स्टार्ट कर रहा हूँ। ये 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट है, और इसको ध्यान से देखिए कि कैसे मैं टाइप कर रहा हूँ और कितना बैक स्पेस, कितने गलतियाँ हो रही हैं इसमें 1-2 बैक स्पेस यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एरर काउंट करके आपका फाइनल एरर इसी को काउंट करके बताएगा, ना कि अलग से बताएगा। लेकिन जो सॉफ्टवेयर होते हैं उसमें बैक स्पेस भी काउंट कर लेगा एज ए रॉन्ग। तो चलिए इसको शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों आप सब देख सकते हैं कि मैंने 2 मिनट की टाइपिंग टेस्ट किया हूँ, और ये जब कंप्लीट करने के बाद इस तरह से रिजल्ट शो करता है। ये शो करेगा दोस्तों टाइम यूज्ड
टाइम हमने कितना मिनट यूज किया, 2 मिनट का। ग्रॉस स्पीड मेरा कितना है, 60 वर्ड पर मिनट। एक्यूरेसी मेरी कितनी की है, 100% की। और नेट स्पीड कितना है, 60 वर्ड पर मिनट। दोस्तों ग्रॉस स्पीड में जितना हम गलत टाइप किए रहेंगे और जितना सही टाइप किए रहेंगे, दोनों को काउंट करके बताता है। अगर मान लीजिए कि ग्रॉस स्पीड मेरा 60 है और मेरी एक्यूरेसी अगर 90 या 90 की है, तो अगर यहाँ ये एक्यूरेसी 90 का रहेगा ना, तो उसमें से मेरे रॉन्ग सब माइनस कर देगा, तो यहाँ तो 60 दिखाएगा। लेकिन अगर मेरी एक्यूरेसी जितनी कम होगी उतना ये कम होता जाएगा नेट स्पीड। मतलब अगर मेरी स्पीड 90 की है तो यहाँ पे 52-53 की स्पीड देगा, यहाँ तो 60 शो करेगा, लेकिन यहाँ 52 वर्ड या 53 वर्ड शो करेगा। तो इस तरह से ये टेस्ट होता है दोस्तों। तो अगर एक्यूरेसी जितना ज़्यादा रहेगा उतना दोनों में कम डिफरेंस रहेगा। अगर 100% रहेगा तो ग्रॉस स्पीड और नेट स्पीड दोनों सेम होगा। अगर मान लीजिए कि जैसे मैंने यहाँ 60, मेरा यहाँ ग्रॉस स्पीड 60 का है, लेकिन मैंने 50% एक्यूरेसी लाया, यानी कि 50% गलतियाँ मैं कर दिया, तो जो नेट स्पीड होगा वो होगा 30 वर्ड पर मिनट। मतलब जितना आप गलत टाइप करेंगे उतना नेट स्पीड कम शो करेगा। तो दोस्तों टाइपिंग टेस्ट करते समय कम से कम बैक स्पेस का यूज करना ज़रूरी है, और अच्छे से कंफर्टेबल होकर बैठना ज़रूरी है, और फिंगर को बिल्कुल आराम से रखिए कीबोर्ड पे, और हेजिटेशन बिल्कुल नहीं होना चाहिए टाइपिंग करते समय दोस्तों। तो दोस्तों अगर कोई भी कंपनी है जो नेट स्पीड है, वहाँ पर कम से कम आपको 40 तो दिखाना ही पड़ेगा। 40 से ऊपर की स्पीड रहेगी, 45 की स्पीड रहेगी, तो हर कंपनी आपको हायर कर लेगी। तो कोशिश, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस रहेगा उतना ज़्यादा एक्यूरेसी और उतना ज़्यादा स्पीड आप लेकर आ पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिली होंगी, और प्रॉपर गाइड मैं दिया हूँ कि किस तरह से कंपनियाँ टेस्ट लेती हैं और किस तरह से हमें इंटरव्यू देना होता है, किस तरह से टाइप करना होता है। तो मैं आशा करता हूँ कि इस टॉपिक में आप सबको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, और मैं बहुत ही बेहतरीन वीडियो का एक पूरा कंप्लीट सीरीज़ बना रहा हूँ सभी स्टूडेंट के लिए, बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों आप सब सपोर्ट बनाए रखिए, आप सबका प्यार हमेशा मुझे मिलता रहे, ताकि मैं अच्छे से अच्छा कंटेंट बना सकूं। धन्यवाद दोस्तों।